दोस्तों मैं हूँ पिगी मैन। देखना आज मैं कितना अच्छा कैंडी बनाऊंगा। ये देखो कितना अच्छा गोल बना दिया मैंने। मैं हूँ लाल राक्षस, मैं तेरे से भी अच्छा कैंडी बनाऊंगा। अबे हट, बेकार कैंडी बनाया। मैं हूँ काला राक्षस, देखना मैं कितना अच्छा कैंडी बनाऊंगा। अरे बाप रे। मैं हूँ दोस्तों मंकी मैन। अब देखना मैं कितना अच्छा कैंडी बनाऊंगा। इनसे भी अच्छा कैंडी बनाऊंगा मैं। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर मैंने अच्छा सा एक फ्लावर वाला शेप का कैंडी बना दे तो आप लोग प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये घूम घूम के तो बन गया। अब इसको अच्छे से शेप दे देता हूँ। ये देखो दोस्तों बन गया। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना।